Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Our today's topic, that is cases of reflection by a concave mirror. In simple words, if we place an object in front of a concave mirror, if an object is placed in front of a concave mirror, इसकी इमेज कहां बनेगी? क्या वो इमेज रियल होगी या वर्चुअल होगी? What will be the size of that image? Will that be bigger than the object, smaller than the object, or that will have the same size of the object? What will be the nature of the object? What will be the nature of the image? What will be the position of the image? All these things are discussed in this topic. और ये इस चैप्टर का सबसे अहम टॉपिक है, cases of reflection by a concave mirror. अब आप देखिए, this is a concave mirror. This is a concave mirror. This is pole of mirror. Pole of mirror, यानी मिरर का मिड पॉइंट. Let this is principal axis. Let it is focus here and it is center of curvature. ठीक है, ऐसे हम डायग्राम बनाते हैं. ये concave mirror, ये principal axis, pole of mirror, focus and center of curvature. ठीक, अगर मुझे ऑब्जेक्ट रखना है इन फ्रंट ऑफ अ concave mirror, I can place it in between F and P. That is position number one. I can place the object at F. That is position number two. I can place the object in between F and C. That is position number three. I can place object at C. That is position number four. I can place object behind C, that is position number 5. And I can place the object at infinity. At infinity. So we have 6 different cases. A case depends on the position of the object. Object can be in between focus and this pole of the mirror. It can be at focus. It can be in between center of curvature and focus. The object can be at center of curvature. We can place the object behind center of curvature and we can place the object at infinity. We have to discuss all these 6 cases. We call them cases of reflection by a concave mirror. So one by one we discuss karte, let me rub it off. Let me take case number one. Case one. Let me put the object in between F and C. Object is in between C and F. Okay? The object is in between C and F. It is in between C and F. Object between C and F. So यहां हमें देखना है डायग्राम, दिस इमेज कहां बनेगी, कैसी बनेगी. चलिए, 3 प्रिंसिपल्स जो इससे पहले पढ़ाए चुके हैं, हम पढ़ा चुके हैं वो 3 प्रिंसिपल्स, उन्हीं को फॉलो करना है. रिमेंबर द लाइट रे, इंसिडेंट रे, विच इज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस. जो लाइट रे, जो इंसिडेंट रे पैरेलल हो प्रिंसिपल एक्सिस को, आफ्टर रिफ्लेक्शन इट पासेस थ्रू फोकस. ये देखिए,
The light ray, which is parallel to principal axis, after reflection passes through focus. Dusra principle. The light ray, the incident ray which passes through focus, जो focus में से ही आए, after reflection it is parallel to principal axis. ये देखिए, okay, the light ray which passes through focus, that is reflected parallel to the principal axis. ये जो दो reflected rays है, इन्होंने जहां पर intersect किया वहीं पर image बनती है. यहां intersect किया तो यहां पर image बन गई. ये देखिए, ये बन गई इमेज. ठीक है, अब देखिए इमेज के विषय में क्या लूंगा. पॉइंट नंबर वन, इमेज इज फॉर्म्ड बिहाइंड सी. ये जो इमेज बन गई सी के पीछे बन गई, तो पहला पॉइंट है कि इमेज कहां बनी. इमेज इज फॉर्म्ड बिहाइंड सी. पॉइंट नंबर सिक्स, इमेज का साइज. आप देखिए, ऑब्जेक्ट छोटा है, इमेज बड़ी है. इमेज इज एनलार्ज्ड. इमेज का साइज ऑब्जेक्ट से बड़ा है. थर्ड वन, जब बोल्ड लाइन आती है, डॉटेड लाइन नहीं आती है, इट मींस इट्स अ रियल इमेज. रियल, इट इज अ रियल इमेज. ठीक. एंड फोर्थ वन, जब अपसाइड डाउन, ये मार्कर है, अगर इसको अपसाइड डाउन रखे, वी कॉल इट इन्वर्टेड. ऐसी पोजिशन जब ये सीधे हो, वी कॉल इट इरेक्ट पोजिशन. जब ये अपसाइड डाउन आ जाए, वी कॉल इट इन्वर्टेड पोजिशन. इसमें इमेज इन्वर्टेड पोजिशन में है. इट इज इन्वर्टेड इमेज. इट इज एन इन्वर्टेड इमेज. ये चार पॉइंट्स हमने इमेज के बतौर लिखे. इमेज इज फॉर्म्ड बिहाइंड सी. Image is enlarged, means its size is bigger than the object. It is a real image. Real image ko banane ka tarika, bold line. It is an inverted image. Ye ho gaya pehla case. It is done. Bahut aasan. Let me do the second one now. Thoda practice ho jayega. Case number second, let me place the object behind the scene. ऐसे ठीक है, मैंने ऑब्जेक्ट को रखा सी के पीछे. तो केस नंबर सेकेंड, ऑब्जेक्ट इज बिहाइंड सी. जैसे ही ऑब्जेक्ट को हम बिहाइंड सी रखते हैं, व्हाट विल हैपन टू द इमेज. इमेज बनेगी कहां, उसका साइज कैसा होगा, उसका नेचर कैसा होगा, उसकी ऑरिएंटेशन कैसी होगी. चार चीजें, लेट अस चेक इट. वही प्रिंसिपल हमें फॉलो करने. द लाइट रे विच इज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. ये देखिए, अब जो रिफ्लेक्ट होना है, इट पासिस थ्रू फोकस. आप जब स्केल से बनाएंगे तो डायग्राम बहुत खूबसूरत बन जाए. इट पासिस थ्रू फोकस. अब दूसरा प्रिंसिपल, द लाइट रे विच पासिस थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर रिट्रीव्स इट्स पाथ. वो आती भी वहीं से है और जाते भी वहीं से. जो लाइट रे सी से आती है वो वापस भी जाती है. तो रिफ्लेक्टेड रेज ने यहां इंटरसेक्ट किया, यहां इमेज बनेगी. ऐसे ये बन गई इमेज. नाउ आई कैन राइट पॉइंट नंबर वन, इमेज इज फॉर्म्ड बिटवीन सी एंड एफ. सी एंड एफ के दरमियान में इमेज बनी. चेक द साइज ऑफ इमेज. इमेज इज स्मॉलर देन द ऑब्जेक्ट. इट्स साइज इज डिमिनिश्ड. वी यूज अवर डिमिनिश्ड मीन्स बहुत छोटी. डिमिनिश्ड. अच्छा, बोल्ड लाइन है, दैट मीन रियल इमेज. इट इज अ रियल इमेज. ठीक है,
फोर्थ वन इट इज इनवर्टेड, ये भी है अपसाइड डाउन, इट इज एन इनवर्टेड इमेज। ये जो रे डायग्राम हम बनाते हैं इसमें वही तीन प्रिंसिपल्स हमें फॉलो करने हैं जो हम पढ़ चुके हैं। वो तीन प्रिंसिपल्स क्या है? इंसिडेंट रे, इफ इंसिडेंट रे इज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस इट इज रिफ्लेक्टेड थ्रू फोकस। इफ इंसिडेंट रे पासेस थ्रू फोकस इट इज रिफ्लेक्टेड पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। तीसरा, इफ इंसिडेंट रे पासेस थ्रू सेंटर ऑफ कर्वेचर इट retraces its path, retrieves its path, it does not change its path। ठीक है, तो वो follow करके हम diagram बनाते हैं, तो दो केस हमारे हो गए। Now let's talk about the third one। Let me keep the object at C. Let me place it at C. ये देखिए यहां पर। So case number third. Object is at C. मैंने object रखा है C पर। फिर से ray diagram बनाते हैं। Principles को follow करते, देखते image कहां बनती। Let me check. The light ray which is parallel to the principal axis. ठीक है? That passes through focus. अभी वापस आएगी कहां से? Focus में से। ये ऐसे। Okay? The light ray which passes, which is parallel to principal axis, after reflection passes through focus. दूसरा, the light ray which passes through focus, इसे क्या आना है? Parallel to principal axis. ठीक है, चलिए। ये देखिए, इससे यहां पर कट किया ना, दो रिफ्लेक्टेड रेज ने जहां पर इंटरसेक्ट किया वही इमेज बन गई। यहां किया तो इमेज यहां बनी। वाओ, इमेज कहां बनी? सी पर। ऑब्जेक्ट जब सी पर है, इमेज भी सी पर ही बनती है। पॉइंट फर्स्ट, इमेज इज फॉर्म्ड एट सी। सी पर इमेज भी बनती है। What about the size of image? ये दोनों का साइज सेम है। Normal size means equal to size of object. Real image. And fourth one, inverted image. ये है if we keep object at C, image भी C पर ही बनती है। ये हो गया हमारा तीसरा केस। बस वो आपको याद रखना है, उन प्रिंसिपल्स को फॉलो करके डायग्राम बनानी है। ऐसे हमारे तीन केस हो गए। नाउ लेट्स टॉक अबाउट द फोर्थ वन, इसे प्रैक्टिस हो जाएगा। देखिए जरा, दिस इज अबाउट द केस नंबर फोर। नाउ केस फोर, ऑब्जेक्ट एट एफ। व्हेन ऑब्जेक्ट इज एट एफ, यहां पर ऐसे। अभी मैंने ऑब्जेक्ट रखा है फोकस पर। द ऑब्जेक्ट इज एट फोकस। लेट अस सी व्हाट विल हैपन टू इट। नाउ द लाइट रे व्हिच इज parallel to principal axis passes through focus, ऐसे। ये देखिए, okay? The light ray which passes through C, देखिए C से इसके टॉप को टच करना जरूरी है, वहां से मिरर को टच करना जरूरी है, ये ऐसे। वो यहां से, अब पता नहीं ये कहां जाकर ये light rays intersect करेंगी। रिफ्लेक्टेड रेस पता नहीं कहां पर इंटरसेक्ट करे। दैट्स व्हाई वी राइट इमेज इज फॉर्म्ड एट इंफिनिटी। इमेज इज फॉर्म्ड एट इंफिनिटी, आई मीन इंफिनिटी। इमेज इज फॉर्म्ड एट इंफिनिटी, ये भी होती है रियल इमेज,
ये एनलार्ज होती है और होती है इन्वर्टेड. When object is placed at focus, the image is formed at infinity. Its size is enlarged. It's a real image and it is an inverted image. ये हो गया case number हमारा 4. If object is at F. Now let's talk about case number 5. Let me rub it off. चलिए, let us keep the object at infinity. Case number 5 is object at infinity. When object is at infinity, तो याद रखिए वो बनाना नहीं होता है, ऑब्जेक्ट दिखाना ही नहीं होता है. जिस तरह अगर इमेज बनती है इन्फिनिटी पर, उस इमेज को नहीं बनाती, बस खाली लाइट रेज को दिखाना होता है. ठीक इसी तरह जब ऑब्जेक्ट होता है इन्फिनिटी पर, हमें खाली लाइट रेज को आते हुए दिखाना है. तो वो ऐसे, ये देखिए, ये इन्फिनिटी से लाइट रे आ रही है पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस एंड इट पासेस थ्रू फोकस. ठीक है, ये दूसरी लाइट रे आ रही है इन्फिनिटी से, इट इज ऑल्सो पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस, इट ऑल्सो पासेस थ्रू फोकस. तो ये इंटरसेक्ट कहां पर कर रही है? फोकस पर. ये फोकस पर इंटरसेक्ट कर रही है, इसलिए इमेज बनती है फोकस पर. इमेज इज फॉर्म्ड एट एफ, इमेज इज फॉर्म्ड एट फोकस. ठीक है, इसका साइज होता है पॉइंट साइज, पॉइंट साइज. रियल इमेज होती है, इन्वर्टेड होती है, लेकिन बहुत छोटी, बहुत छोटी, इतनी छोटी कि हम लिखते हैं पॉइंट साइज, डॉट साइज की इमेज होती है. व्हेन ऑब्जेक्ट इज एट इंफिनिटी, देन इमेज इज फॉर्मड एट फोकस. द साइज ऑफ इमेज इज क्वाइट स्मॉल, इट इज ऑफ पॉइंट साइज. ये रियल होती है, इन्वर्टेड होती है. दिस इज इफ ऑब्जेक्ट इज प्लेस्ड एट इंफिनिटी. अगर हम ऑब्जेक्ट को कहां पर रखें? इंफिनिटी पर. नाउ लास्ट केस, द एक्सेप्शनल केस, when object is put in between F and P. ये जरा सीखने के लायक है. लास्ट वन, केस नंबर 6, ऑब्जेक्ट बिटवीन F एंड P. ये ऐसे है कॉनकेव मिरर, ये प्रिंसिपल एक्सिस, ये पोल ऑफ मिरर, ये फोकस, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर. यहां पर हमने ऑब्जेक्ट रखा. ठीक है, तो देखिए जरा, द लाइट रे विच इज पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस पासेस थ्रू फोकस. ओके, इसी तरह द लाइट रे विच पासेस थ्रू सी, इसके टॉप को टच करना जरूरी है, वो सी से ही वापस भी आती है. ऐसे डायग्राम तो ऐसे बनती है, बट इट सीम्स दीज लाइट रेज, ये ऐसा लगता है कि ये मिरर के अंदर से जा रही है. इसको अगर प्रोड्यूस करेंगे, इसको अगर प्रोड्यूस करेंगे, तो इट सीम्स ये यहां आपस में टच कर रहे हैं, तो यहां बन रही है इमेज. इससे एक्सेप्शनल केस, ऐसा लगता है मिरर के अंदर से इमेज बनी हुई है. आप अगर घर में भी आईने के सामने खड़े हो जाएंगे, आपको लगेगा इमेज ऐसे पीछे बन रही है, आईने के पीछे बन रही है. ठीक, यहां पर भी ऐसा ही होता है. इमेज इज फॉर्म्ड बिहाइंड मिरर, इमेज बनती है मिरर के पीछे, बिहाइंड मिरर. ठीक, बड़ी होती है, एनलार्ज्ड. अच्छा, ये होती है वर्चुअल इमेज, ये रियल इमेज नहीं है, डॉटेड बनाई तो वर्चुअल, वर्चुअल इमेज. इरेक्ट होती है, अपसाइड डाउन नहीं होता है. दिस इज द एक्सेप्शनल केस. पांच केसेस में इमेज बनी रियल एंड इन्वर्टेड, इसमें बनी वर्चुअल एंड इरेक्ट, बिहाइंड द मिरर. ये है एक्सेप्शनल केस. विद दिस द टॉपिक कम्स टू एन एंड. 6 केसेस ऑफ रिफ्लेक्शन बाय अ कॉनकेव मिरर.
होप कि आपने अच्छे से अंडरस्टैंड किया होगा. सी यू नेक्स्ट टाइम. फी अमानिल्लाह. अस्सलामु अलैकुम.